मेरा हमेशा जो मेरी सारी रिसर्च है वो जी। क्यों पे है, क्यों भाई इतना लंबा हुँ, क्यों चलता है कोई प्रॉब्लम। तो इसीलिए मेरी पूरी जो सारी जितनी मेरी रिसर्च है वो सारे इन क्यों के आंसर देने में निकली हुई है। तो छोटे बच्चे हैं, अगर अभी हम लोग जैसे मरकरी की बात कर रहे हैं ना, मेरे पास 5 नंबर का एलिमेंट हुँ, जो है वो रिप्रेजेंट करता है मेरा ये जो हार्ट और हार्ट के ऊपर का थ्रोट चक्रा है हुँ, ना। तो ये यहाँ पे हम लोग इसकी स्टेबल इसकी पोजीशनिंग मानते हैं चेस्ट में। हुँ।